A very good afternoon to one and all. I, Dr. Gitanshu, convener for the IIC TMU Muradabad, extend a warm welcome to our guest speaker for the day, Dr. Deepak Mehendiratta, Dr. Manjula Jain, Associate Dean Academics and President of the IIC TMU, Dr. D.S. Pandey, Principal of College of Agriculture, and Dr. Devendra Singh, convener for IIC College of Agriculture TMU. The session for today is a collaboration session between the IIC of TMU and the IIC of College of Agriculture TMU. I take immense pleasure in introducing our exemplary speaker for today, Dr. Deepak Mehendiratta. Sir is running the Agri Clinic, Agri Business Center in Muradabad and is the nodal officer at the same. Sir has 20 years of experience of organizing training of the ACABC and NABARD for Muradabad and Bareilly. He has various training and diploma courses to his credit, like the Medical Aromatic Cultivation, Entrepreneurship Development Program, Sericulture, Mushroom Cultivation, Rice Fish Farming System, etc. Sir has delivered talks on various TV channels and radio. His articles are published in newspapers and magazines regularly. He is currently writing a book on soil and water conservation. We are extremely appreciative and thankful to Sir for conducting this session on entrepreneurship development phases. Now, I kindly request Sir to commence the session. Very good afternoon, all. Thank you very much. We are just topic given me on entrepreneurship. Entrepreneurship is very new, not a new, but in our country, entrepreneurs are very less. And regarding, we have to develop the entrepreneurs. If we want to give the job to every our students or any body, we have to develop the entrepreneurs. The activity of setting up of a business or businesses, taking on financial risk in the hope of profit, it's called entrepreneurship. Because in our country, entrepreneurs only are 5 to 7% are the entrepreneurs, and the gap between the jobs and the unemployment is because of less entrepreneurs. You have to develop the entrepreneurs, and entrepreneurship comes from the heart. If you want and if you think that you have to develop the your own enterprises, then you come in this side. Characteristic successful entrepreneurs: self-motivation, one of the most important things for entrepreneurs is self-motivation. Self-motivation is very much required, because one of the most important traits of entrepreneurs is self-motivation. Because when you want to succeed, you need to be able to push yourself. You are not answerable to anyone else as an entrepreneur, because sometimes means that it is hard to get moving without anyone to make you. You need to be dedicated to your plan and keep moving forward. Even hello sir, if you are not receiving an immediate payback, self-motivation is very much necessary for an entrepreneur. Understand what you offer, because what you offer
As an entrepreneur, you need to know what you offer and how it fits into the market. आपको क्या देना है एंड क्या फिट कैसे बैठेगा मार्केट के अंदर. Whether it is a product or a service, you need to know where you fit. That means you need to know when it's time to tweak things a little bit. Regarding the understand what you offer and regarding the faces of entrepreneurs, faces, there are five faces of entrepreneur. First, you can say idea or discovery. Idea or discovery depends on the industry type of the company. To generate new ideas and this is the most existing stage of your business. You have not yet run into operating obstacle and you have to build a viable business plan. At this stage, he is planning on business side. On business side, of planning, you need to map out how your business will take shape. You should put together a business plan that outline your key milestone and objectives. Who is your target group, target customer? How your product or service could even over time risk or setback. Setback you may encounter potential solutions and your financial plans should include forecasting at least 3 years. Next 3 years, you have to make a plan and you have to see the opportunities of business and you have to take the inputs, consumers, technical persons, and collect the information. And when you see the opportunity, then you have to take the second step of evaluation. Forecasting at least 3 years into the future, your strategy for finding investors and how your financial options might change at each milestone in your business growth. While planning of your business, you have need to ask few questions with yourself. Whether you are ready for entrepreneurial life, right? Because when you are in entrepreneurial life, you are a worker 24 hours. You are answerable of every question, positive or negative.
make sure your breaking points and your ideas of success. That way, you can evaluate your journey along the way with open eyes. Because ideas are very important. You have to see the future of business, because you are not making plans for a day or two. You are making plans for years, decades. Business plan, second, you have to develop business plan. When you search the opportunity, there is a required to find a very important for the success of any enterprise. And you have to invest time. Yes, sir. Analyze your business plan. Yes, sir. There is number of things you have to incorporate in your business plan. Goal. What is your goal? What is your objective? Details of your objective. Financial requirement. And detail of product and services. Because you have officially decided to launch your business. Up your day job, working towards your dream. If you are a bit reluctant to give up study paycheck, you would not be able to dedicate as much into your growth, though either way need to look at the higher picture of your long-term strategy. Biggest thing at this phase is that after launching, take a step back and regroup to make sure you are still on track with the goal. Resource, collection of resource, that is proof of concept or using resource collection. You have to collect the resource, identify the resource, sources, where from you will get the finance and human resource. This phase is bittersweet. It is really exciting to take on your first customer, but you will likely find it's not quite enough to sustain you in the long term.
self doubt is your enemy at this phase, because you likely would not yet see the light at the end of the tunnel. You need to make sure you are adaptable as you are working with your first group of customers. They will give you valuable feedback to help you improve or focus on right things. Word of mouth is one of your biggest assets in getting new customers. If you provide them, once you have collected the money and you have started the business, you have to focus on what you are giving to your customer. Third and fourth, company ko manage karna. How to manage your company? When once you have collected the money and appointed ya karmchariyon ko bhi kaam pe rakh liya hai, to agla step hamara kya hoga? कि जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, निर्धारित लक्ष्य, उनको हमें कैसे प्राप्त करना है? और उनको प्राप्त करने के लिए हम अपने बिजनेस को स्टार्ट कैसे करेंगे, किस दिशा में ले जाएंगे? सबसे पहले कोई भी बिजनेसमैन, इसको अपने मैनेजमेंट स्ट्रक्चर को तय करना है। थर्ड, इफ एनी प्रॉब्लम कम हु विल सॉल्व, जब कोई प्रॉब्लम आएगी तो हम उसको कैसे हल करेंगे, उसका हल कैसे करेंगे। कंपनी को मैनेज करने के लिए, तो ग्रोथ या उसकी उसको आगे बढ़ाने के लिए हम तैयार हो गए, आप अपनी कंपनी के सीईओ हैं, एज यू आर द सीईओ, आपको क्या करना है? हर जो दिन प्रतिदिन समय के अनुसार जो हमारा ऑपरेशंस होगा, प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट होगा, तो अपनी टीम को बढ़ाना कैसे है, आप अकेले नहीं जा सकते हर समय तक, लॉन्ग सम ज्यादा समय तक आप अकेले नहीं चल सकते। इस फेज में आपको कैश फ्लो, जो आपका पैसा आएगा जाएगा, उसको देखना है। आपका जो बजट है आपकी ग्रोथ के लिए, आपके बिजनेस की ग्रोथ के लिए, वो इम्पोर्टेंट है, कैसे वो ऊपर जाएगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट फेज में आपको, पहले मैंने आपको बताया कि आपको आइडियाज आने हैं, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, उन आइडियाज को आगे लेकर के बढ़ते हुए आगे आएंगे। तो हम जब इस फेस में आ जाएंगे, यहाँ आपकी आवश्यकता होगी जो आपका पैसा है उसको खर्च करने का, बिजनेस को ग्रो करने के लिए, कि बिजनेस कैसे बढ़ेगा। अब उस समय हम उन लोगों को जो स्किल्ड
लोग होंगे उनको अपने साथ में हायर करेंगे या उनको हम जॉब देंगे, उनके साथ हम डिस्कशन करेंगे के, और इस बात इस समय पे आपको ये ध्यान रखना है कि आप जिस भी धन का प्रयोग कर रहे हैं वो सही जगह में लग रहा है, वेदर यू आर टेकिंग द कंसल्टेंसी और एनी गिविंग एनी एम्प्लॉयमेंट टू अ स्किल्ड पर्सन। आपको मालिक होने के बिजनेस के आप मालिक हैं, आपको बहुत सारे और आगे बढ़ना है, बट जो अपनी टीम है उसको धीरे धीरे बढ़ाना है। आइडिया जो आपका है, द आइडिया इज टू फोकस योर इन्वेस्टमेंट इन एसेंशियल हायरिंग टू ऑफलोड टास्क वेयर यू आर नॉट एज स्ट्रॉन्ग और दोज दैट आर एक्सट्रीमली टाइम कंज्यूमिंग। इस समय में आपको उन लोगों को देखना है, उन लोगों को हायर करना है कि उन लोग वहीं अपना पैसा लगाना है जो लोग आपको बिजनेस को आगे बढ़ाने में फायदेमंद हो। अननेसरी में आप किसी को भी अपने साथ लगा लेंगे या अपनी टीम में लगा लेंगे और वो आपके ऊपर एक बर्डन बन जाएगा ना, और वो आपके लिए टाइम कंज्यूमिंग भी होगा। तो कंपनी को मैनेज करने के लिए हमको किस किस पार्ट पे किस एक्सपर्ट की जरूरत है हमको ये देखना है, और उसको देखते हुए हम उसके रिक्वायरमेंट के अनुसार आगे बढ़ें। अगर हम फिफ्थ फेज की बात करते हैं तो हार्वेस्टिंग ग्रोथ एंड लॉन्ग टर्म पुटिंग। अब इसमें इस फेज में आकर के आपको भविष्य की संभावनाएं क्या हैं उसके बारे में आपको निर्णय लेना है कि ग्रोथ और डेवलपमेंट, उसकी ग्रोथ एक्चुअल ग्रोथ की तुलना प्लान की गई ग्रोथ से की जाएगी, उसका निर्णय लिया जाना है आपको। तो हार्वेस्टिंग इज वेरी इम्पॉर्टेंट, जो लास्ट में आपको करना होगा, और उसके अंदर योर टीम इक्विपमेंट्स जॉब जो आपकी टीम है, आपके पास जो इक्विपमेंट्स हैं, जो आप काम कर रहे हैं, आपके पास जो मटेरियल है, ये सब इम्पॉर्टेंट है। ये सब आपको हेल्प करेगा ये कि आप आपका बजट जो है वो कहीं गलत दिशा में ना चला जाए, आपको इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है, ये आपको इस काम में मदद करेगा। कोई बहुत सारे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो लाइसेंसेस वगैरह में नहीं जाते हैं ना लॉन्ग टर्म के लिए, सम टाइम द आइडिया ऑफ ए सक्सेसफुल बिजनेस एंड देन सेलिंग यू टू मी मूव ऑन द नेक्स्ट प्रोजेक्ट
जो आपका आइडिया है वो आपको आगे बढ़ाने में मदद करेगा। अगर सपोज हम एक एग्जांपल लेकर के बात करते हैं, एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर की हम बात करते हैं, बेसिकली मैं एग्रीकल्चर फील्ड में ही वर्क करता हूँ। सपोज यू हैव कंप्लीटेड योर ग्रेजुएशन, मान लिया आपने अपना बीएससी एग्रीकल्चर पूरा कर लिया और आपके दिमाग में एक आइडिया आ रहा है कि मुझे बिजनेस करना है। एंड इन एग्रीकल्चर ज़्यादा लोगों के दिमाग में एक बिजनेस आता है कि हम वी हैव टू स्टार्ट एन एग्री इनपुट सेंटर, कि हम फर्टिलाइजर सीड पेस्टिसाइड शॉप खोल लेते हैं। बट उसमें क्या करना है, अब आपने आइडिया लिया ये मुझको काम करना है, अब इसके लिए आपको क्या जरूरत है, यू हैव टू सी। फर्स्ट सबसे पहली बात ये होती है कि आप उसको, आप यू मस्ट बी एग्री ग्रेजुएट और केमिस्ट्री ग्रेजुएट, बिकॉज लाइसेंस एज पर द गवर्नमेंट टर्म्स लाइसेंस उन्हीं को मिलेगा दोस्त हु आर एग्रीकल्चर ग्रेजुएट और केमिस्ट्री ग्रेजुएट। यू गो फॉर ए लाइसेंस, अब आपने लाइसेंस ले लिया, पहले शॉप कहाँ पे खोलनी है, यू हैव टू मेक ए सर्वे, मार्केट सर्वे, व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ फार्मर, की रिक्वायरमेंट क्या है जहाँ आप बिजनेस करने जा रहे हैं। सपोज यू आर गोइंग टू स्टार्ट एन एग्री क्लिनिक इन द एरिया, एग्री बिजनेस सेंटर इन द एरिया, फार्मर्स आर कल्टिवेटिंग शुगर केन, इफ दे आर डूइंग शुगर केन देर इज नो नीड ऑफ ए सीड बिकॉज दे आर यूजिंग देयर ओन क्रॉप और परचेजिंग दूसरी जगह से वो ला रहे हैं, सेंटर से रिसर्च सेंटर से ला रहे हैं। तो सीड को आप रख के बेच नहीं सकते, आपको सीड की जरूरत नहीं है वहां बेचने। अगर आपने ट्रेंड के अनुसार आपको लगा कि एग्री वेंचर एग्री बिजनेस स्टार्ट किया है तो सीड रखते हैं, बट आइडिया आपके दिमाग में आ गया, लेकिन यू हैव टू सी हु इज द कस्टमर। अब वहां पे कोई सीड लेने वाला नहीं होगा, बट दे आर प्लांटिंग शुगर केन, then need of fertilizer is there, need of pesticide is there, need of seed treatment is also there. अभी वो शुगर केन परचेज करके लाते हैं, उसको अगर उन्हें प्लांट करना है तो जैसे हमको रेड रॉट डिजीज के लिए उसको ट्रीट करना पड़ेगा, इंसेक्ट के लिए भी कर सकते हैं, तो वो ट्रीटमेंट करने के लिए आपको सीड का वो चाहिए। उसके आगे आपने स्टार्ट कर दिया, आपका बिजनेस चल गया, ग्रोथ हुआ, एंड लॉन्ग टर्म आप उसके अंदर प्लानिंग करके बैठे, फिर आपको लगता है आपको तो कैसे आप स्केल करना है बिजनेस को। फार्मर इज योर कस्टमर, वो क्या क्या बेचता है, क्या क्या यूज करता है, उसके लिए क्या आवश्यक है, यू कैन ऐड इन योर बिजनेस। सपोज फार्मर इज कमिंग टू यू, you can start soil testing, you just keep a testing kit and advise the farmer kab usko kitna khad use karna hai, aapne test kiya uski soil ko aur dekh liya aapne uske andar suppose copper deficiency hai ya boron deficiency hai, but he is using only urea and DAP and NPK, there is no copper in these fertilizers which he is using, then aapko laga hai ki usko copper chahiye, aapne uska advice kiya ki aap copper sulfate ka spray kariye, ya aapne cow urine ke liye usne advice kiya ki cow urine is rich in copper,
then advise me. Then you added one more thing in your business is soil testing. Soil testing is not working round the year. पूरे साल नहीं चलने वाली है, वो तभी चलेगी जब खेत में क्रॉप नहीं होगी. और इस रीजन में, जिस रीजन में हम लोग ने यहाँ सॉइल टेस्टिंग मोस्टली मई और जून में होता है, वहाँ पे हम मई जून में सॉइल टेस्टिंग उसका चलेगा, उसको एक अर्निंग स्टार्ट की जाएगी. लेटर ऑन फॉर द ग्रोथ ऑफ द बिजनेस इज वर्किंग, तो उसको लगता है कि जो फार्मर मेरा कस्टमर है ही इज ऑल्सो हैविंग एनिमल्स, वो गाय भैंस भी रखा हुआ है. यू कैन नॉट बिकम अ डॉक्टर, वेटरनरी डॉक्टर, बट यू कैन प्रोवाइड हिम एनिमल फीड. यू कैन एड ऑन योर ग्रोथ बिजनेस विद एनिमल फीड. पिलेट्स जो आजकल रेडी टू ईट फार्मर्स भी लाते हैं अपने एनिमल्स के लिए, वो आप रख करके अपने बिजनेस को एड ऑन कर सकते हैं. या सपोज कैल्शियम इज रिक्वायर्ड, यू कैन सेल कैल्शियम. देयर इज नो नीड टू टेक अनदर लाइसेंस फॉर द कैल्शियम. आपके पास वही लाइसेंस है, वही आपके पास GST है, आप उसके अंदर सिमिलर बिजनेस को ऐड कर सकते हैं, अपने बिजनेस को ग्रोथ कर सकते हैं. अभी फार्मर को लगने लगेगा कि एक ही जगह पर जाओ और वहां पर ऑल थिंग इन वन अंडर वन रूफ, उसको वहां सब कुछ मिलेगा. तो वो वहां से लेकर के और आगे को आपके बिजनेस को ग्रोथ देगा, आपको अपना बिजनेस ऐड किया. बट इन स्टार्टिंग फेज यू हैव टू सी कि हमको कौन सा बिजनेस करना है, क्या करना है, और बिजनेस का एक आपको पैशन है. सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स आर पैशनेट, दे फील डीपली अबाउट देयर प्रोडक्ट और सर्विसेज और मिशन. मिशन क्या है, हम सर्विसेज क्या दे रहे हैं, उसके बारे में बहुत सोचना पड़ता है. ना जो सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो पूरा ये देखते हैं कि अपना जो प्रोडक्ट है उसके बारे में वो डीपली देखते हैं कि ये हम अगर वो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है या वो आपका ट्रेडिंग कर रहा है, वो प्रोडक्ट के बारे में पूरी तरीके से देखेगा. और सर्विसेज, जो सर्विसेज वो प्रोवाइड कर रहा है, आप सपोज किसी को कंसल्टेंसी कर रहे हैं तो आप क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, कैसे आपके पास मार्केट में, कॉम्पिटिटिव मार्केट में कैसे आपके पास में लोग आएंगे. तो कुछ ना कुछ उनको एक ऐसा हो कि उनके साथ हम जुड़ जाएं. मिशन, व्हाट इज योर मिशन, मिशन क्या है. मिशन एंटरप्रेन्योर बनने से आपको एक अपना एक मिशन बनाना होगा, एक एम्बिशन लेना होगा और उस मिशन के ऊपर आपको जुट जाना. जॉब, सबको जॉब नहीं मिल सकती, इट्स वेरी ट्रू. गवर्नमेंट जॉब्स आर रिड्यूसिंग डे बाय डे. हम लोग देखते हैं पहले लोग गवर्नमेंट जॉब में खूब जाते थे और उनको लगता था गवर्नमेंट जॉब अच्छा है क्योंकि वो हमको रिटायरमेंट के बाद में भी पेंशन मिलती.
बट अभी गवर्नमेंट ने उसमें पेंशन बंद कर दिया, लेकिन अदर रिटायरमेंट प्लान्स आर देयर, यू कैन टेक दैट। हो सकता है या कि यू हैव अ मोर स्किल, बट आप जॉब के अंदर थोड़े से पैसे के लिए अपनी उसी स्किल को किल कर रहे हैं, देन यू हैव टू थिंक, यू हैव टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर। बेसिकली व्हाट वी लर्न, हमने देखा हमारे घर के अंदर कहीं धीरू भाई अंबानी की फोटो नहीं लगी होती, जमशेद भाई टाटा की फोटो नहीं लगी होती, क्योंकि उनको देख करके हमें प्रेरणा मिलती कि ये आदमी कहाँ से आकर के कहाँ आ गए, तो हम भी वहां जाते। तो हमें उद्यमी बनाने के लिए, एंटरप्रेन्योर के लिए, उनकी प्रेरणा लेने के लिए भी उनकी फोटोज को भी हमें देखना होगा। हम जो देखते हैं हम वो करते हैं, वही सीखते हैं। धीरू भाई अंबानी अगर वो पेट्रोल पंप से उठ करके और कहाँ तक जा सकते हैं, तो एवरीबडी, कोई भी जा सकता है, देयर इज नो प्रॉब्लम, कहीं से भी कोई भी जा सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। अभी कहीं कोई आपको डिस्करेज करता है, व्हेन यू आर डिस्करेज, वो आपको, आप डिस्करेज ना हो करके आप फॉरवर्ड हो, ड्राइव योर फॉरवर्ड। पैशन इज फ्यूल फॉर सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर। आपका जो पैशन है वो आपकी ताकत है। अगर आपको सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपको पैशनेट होना पड़ेगा। दिट माइट बी द क्लू दैट इट्स टाइम टू मूव ऑन समथिंग एल्स। वो आपके पैशन को स्ट्रोक करेगा। बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन हैं जिन्होंने सक्सेस क्रिएट किया है और कुछ अलग हटके किया है, सॉरी, कुछ अलग हट करके उन्होंने किया है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी इज ऑल्सो ए वेरी इंपॉर्टेंट। एक डिग्री तक आपको फ्लेक्सिबल होना है एज एन एंटरप्रेन्योर, बी विलिंग टू चेंज। आप अपने आप को परिवर्तन करने के लिए तैयार हैं। एज नीडेड, जैसे जैसे जरूरत होगी, स्टे ऑन टॉप ऑफ योर इंडस्ट्री एंड बी रेडी टू एडॉप्ट चेंजेस इन प्रोसेस। और प्रोसेस में परिवर्तन के लिए हमेशा तैयार रहना है। इन प्रोडक्ट एज दे आर नीडेड, जो भी प्रोडक्ट मार्केट में जो नीड है, सपोज आप अगर बैक में जाएं तो स्कूटर, बजाज चेतक, हो सकता है बच्चों में से शायद देखा भी ना हो, सुपर, प्रिया वॉज देयर, बट मार्केट को लगा नहीं टू स्ट्रोक नहीं, फोर स्ट्रोक चाहिए हमको, तेज स्पीड चाहिए, ये चाहिए, तो वो बजाज ही कंपनी थी, उसने चेंज किया, वो मोटरसाइकिल था। अभी आपको कहीं देखने को भी नहीं मिलेगा कि वो चेतक या प्रिया या सुपर बिक रहा हो, कहीं नहीं, मार्केट से कम हो गया। एज पर उनको रिक्वायरमेंट, मार्केट की डिमांड क्या है, हमें अपनी ग्रोथ को बढ़ाना है, लॉन्ग टर्म फुटिंग, लंबा चलना है, तो उसके लिए आपको बहुत सारी चीजें सोचनी पड़ती हैं। ये
इसको फाइव फेसेस में हम बांट करके अपने एंटरप्राइजेस को स्थापित कर सकते हैं. और ऑल द फेसेस आर वेरी इंपॉर्टेंट बट फर्स्ट आप अपना माइंडसेट चेंज कर दीजिए. यू हैव टू माइंडसेट के आपको बिजनेस करना ही है, तो वो माइंडसेट जो है वो हमारे लिए हमारे अंदर कॉन्फिडेंस क्रिएट करेगा और वो हम अपनी दक्षता, कोई भी एंटरप्रेन्योर अपने आप से सवाल पूछ करके अपनी एफिशिएंसी का मूल्यांकन कर सकता है, दक्षता के बारे में अपनी जान सकता है, क्या हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या इससे लाभ हो सकता है, क्या प्रस्तावित समाधान संभव है. इससे जुड़े रिस्क कौन कौन से हैं. रिस्क इज वेरी इंपॉर्टेंट बट इन बिजनेस नो रिस्क नो गेन, मोर रिस्क मोर गेन. बिजनेस के अंदर यू हैव टू सी व्हाट इज योर स्किल एंड हॉबी. इफ अगर आपका हॉबी और आपका वर्क रिजेंबल करता है तो लाइफ बहुत आगे बढ़ती है. अपने हॉबी के अकॉर्डिंग अपना बिजनेस, यू कैन सिलेक्ट योर बिजनेस एज पर योर हॉबी. These all are the bases जिसके अंदर आप अपना बिजनेस स्थापित कर सकते हैं और patiently और धीरे धीरे आप उसको आगे बढ़ा सकते हैं. लॉन्ग टर्म प्लानिंग बना के चलना है. रिस्क को देखते हुए फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सपोज अगर आपने अपने बिजनेस के अंदर 5 लाख इन्वेस्ट किया है देन आपको उतना या 50-60% अपने पास सेव करके रखना, जिससे अगर कोई कहीं थ्रेट होता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको आराम से पार कर सकते. दिस इज ऑल्सो वेरी इम्पोर्टेंट. नंबर ऑफ बिजनेसेस हैं, चाहे एग्रीकल्चर फील्ड हो या अदर फील्ड हो, और उन बिजनेसों को हम कैसे करेंगे, क्या होगा आगे के वर्कशॉप में हम लोग इसको भी डिस्कस करेंगे. जहाँ एग्रीकल्चर का नाम आता है तो लगता है कि लैंड होना है, बिना लैंड के काम नहीं चलेगा, बिना गंदे कपड़े के काम नहीं चलेगा आपको. नो, विदाउट लैंड यू कैन डू वन थिंग. मेनी अपॉर्चुनिटीज आर कमिंग, न्यू बिजनेसेस आर इंट्रोड्यूस. अभी आप देखिए, सपोज कुछ साल पहले ड्राइड वेजिटेबल का स्कोप आ,
ड्राइड वेजिटेबल आपको लेडी फिंगर भी ड्राइड मिल सकती है, करेला भी ड्राइड मिल सकता है, लेकिन ये टेक्नोलॉजी डेवलप हुई, नाउ यू कैन ग्रो एवरी टाइम। आपको ड्राइड करने की जरूरत नहीं है, आपको किसी भी समय आप किसी भी चीज को और कहीं भी उगा सकते। टेक्नोलॉजी इज वेरी इंपॉर्टेंट, दीज ऑल फेसेस आइडिया डिसीजन टू ग्रोथ लॉन्ग टर्म प्लान आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी बिजनेस एनी एंटरप्रेन्योर। आप इन फेसेस में आइए और इनको देखिए एंड आई थिंक यू कैन बिकम ए गुड एंटरप्रेन्योर एंड यू कैन प्रोवाइड जॉब्स टू सम अदर पीपल्स। एनीबडी एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क दवाई। थैंक यू सर, वेरी डिलाइटफुल एंड एंगेजिंग सेशन वी हैड, वेरी इंफॉर्मेटिव. आई होप इट इज गोइंग टू पेव अ वे फॉर द यंग माइंड्स.